परम सत्कारयोग साध संगत जी, एक बार सारे ही गज के आखो धन श्री सतगुरु जगजीत सिंह जी, एक बार सारे ही गज के आखो धन श्री सतगुरु उदय सिंह जी। साध संगत जी, अज की साखी का विशा है दस्तार की लाज रखी। सतगुरु अपने बाणे बिरत की लाज रखता है। इस बारे दिल्ली के चप्पलों की फैक्ट्री वाले संत प्रीतम सिंह जी नाल संबंधित एक साखी सुना रहे हैं। ये वार्ता सन 1974 तो पहला दी है। उन्हां दा अपने चप्पलों की फैक्ट्री विच लेबर नाल झगड़ा हो गया। वह सच्चे सन, इसलिए उन्हां दी मदद लई सतगुरु जी ने कुछ बंदे भेजे। गल वधदी वधदी अदालत दे बूहे तक पहुँच गई। मजदूर आगुआं ने उन्हां उत्ते कोई ऐसा केस कर दिता कि उन्हां नूं हथकड़ी लग जानी सी। उन्हां दे झूठे सच्चे होण दी गल ते बाद विच होणी सी। उन्होंने अकाल पुरख सतगुरु जगजीत सिंह जी की आराधना की। अपने मन में पवित्र चरणों नाल जोड़ के हाथ बन अरजोई की, दीन दयाल मैं सच्चा हाँ, मेरा माण इज्जत बने हुए हैं। यह कुछ लोगों अंदर ईरखा पैदा करते हैं। मजदूरों नाल मैं कोई धक्का नहीं किया। अज जे हथकड़ी लग गई तो मेरे पल्ले की रहेगा, हुण तां तुसीं ही रखणहार हो। अरदास करन उपरंत उन्हां नूं लग्या कि उन्हां दी अरदास सतगुरु जी ने पवित्र चरणा विच धुर दरगाहे पहुँच गई है। उन्हां नूं यकीन हो गया कि हुण उन्हां नूं हथकड़ी नहीं लगेगी। होर जो मर्जी हो जावे, सतगुरु जी ने ऐसी कृपा की कि पुलिस वाले आए और उन्हां नूं आदर पूर्वक कोर्ट विच लै गए। हथकड़ी की उन्हां ने गल तक ना की। यह कानून है कि जज ने दे पेश होने लग्या सिपाही उसके सामने हथकड़ी खोलते हैं, इसलिए मजबूरन पुलिस वाले उन्होंने हथकड़ी लगाउन लगे। उन्हें जे संगलियां खड़काइया तो उन्होंने वाल वधाइया ही सन कि कचहरी का एक बारोब आदमी पुलसिया टुट के बह गया कि तुसी वेखते नहीं कि ना गुरमुख सिख है, यह अजिही कमीनी हरकत कर ही नहीं सकता। इस बारे केस है कि हथकड़ियाँ ना लगाओ, जरा दस्तार तो वेखो, दर्शन तो करो। उन्हें पुलिसिया दसिया कि वह किवें जज दे पेश कर। उन्होंने बयान देने वास्ते कटहरे विच भी ना खिलारिया गया। हथां नूं कोल हो के फड़ लिया, बाहां ते संगली लटका छड़ी। यह ਉਹ ਬਾਇਜ਼ਤ ਬਰੀ ਹੋ ਗਏ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਿਸ਼ਚਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਸੱਚੇ ਮਨੋ ਕੀਤੀ ਅਰਦਾਸ ਕਦੀ ਬਿਰਥਾ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ। ਧੰਨ ਹਨ ਕਰਨ ਕਾਰਨ ਸਮਰਤ ਸਤਿਗੁਰ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਉਹ ਸਦਾ ਹੀ ਆਪਣੇ ਬਿਰਧ ਅਤੇ ਬਾਣੇ ਦੀ ਲਾਜ ਰੱਖਦੇ ਹਨ। ਆਓ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਧੰਨ ਧੰਨ ਆਖਦੇ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਤੇ ਸ਼ੀਸ਼ ਨਿਵਾ ਕੇ ਦੁੱਖਾਂ ਦੇ ਭਵ ਸਾਗਰ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਰ ਹੋ ਜਾਈਏ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।